MD Ishaq Bhai, please pick up the phone. सो हेलो दोस्तों, मैं चैनल का होस्ट आपका दोस्त रिंगटोन से दोस्तों मैं आपके लिए कोई न्यू रिंगटोन वीडियो लेके आ चुका हूँ। दोस्तों मैं वो कमेंट आता है एमडी इशाक भाई नाम का रिंगटोन बनाना, तो मैं एमडी इशाक भाई नाम का रिंगटोन लेके आ चुका था। फर्स्ट टाइम आया तो इन तक बनाना। दोस्तों अगर आपको भी इस नाम का रिंगटोन चाहिए मैं वो कमेंट करके बता देना, या आपको अपनी फैमिली का या अपनी जेब का आपको किसी भी नाम का रिंगटोन चाहिए मैं वो कमेंट करके बता देना। मैं आपको उस नाम का रिंगटोन जल्द से बना के दे दूँगा। और दोस्तों से पहले मैं आपको ये बता दूँगा, अगर आपको रिंगटोन सेट करने में कोई दिक्कत होती है तो आप मैं वो कमेंट करके बता देना। मैं आपको बता दूँगा रिंगटोन कैसे सेट कर सकते हैं अपने फ़ोन में। अगर आप चैनल फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लो। इससे क्या जब हम वीडियो डालेंगे आपके नाम की नोटिफिकेशन होगी, फिर वहाँ जाके अपने नाम का रिंगटोन इजीली डाउनलोड करके अपने फ़ोन में सेट कर सकते हो। अगर यहाँ आपको कोई दिक्कत होती है तो मैंने डिस्क्रिप्शन चैनल की लिंक दे रखा है, वहाँ आप जाके अपने नाम का रिंगटोन इजीली डाउनलोड करके अपने फ़ोन में सेट कर सकते हो। और दोस्तों अभी तक आपको इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो जाकर इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो। इंस्टाग्राम की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन दे रखा है। यहाँ आपको कोई दिक्कत होती है तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज कर देना, वहाँ में ढेर सारी बात हो सकेगी। दोस्तों आई होप आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय, ख्याल रखो अपना। MD Ishaq Bhai, please pick up the phone. MD Ishaq Bhai, please pick up the phone. MD Ishaq Bhai, please pick up the phone. MD Ishaq Bhai, please